पुष्पा से आपके चाहने वाले आपको फ़ोन किए हैं, किसी को आपसे बात करना है, सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो पुष्पा से, प्लीज़ पिकअप द कॉल। पुष्पा से आपका फ़ोन आया है, कृपया करके अपनी फ़ोन उठाइए और बात कीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। आपके चाहने वाले आपको कब से कॉल कर रहे हैं, किसी को आपसे पर्सनल बात करना है, तो कृपया करके उनका फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो पुष्पा से, प्लीज़ पिकअप द कॉल।